हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। तो भाई ये जो आप देख रहे हो ये है स्प्लेंडर 2020 मॉडल BS6 वेरिएंट। तो भाई इसका रिव्यू नहीं करेंगे आज, मैं आपको बताऊंगा। ये आप देख रहे हो इसमें ओल्ड मॉडल का साइलेंसर डला हुआ है भाई। आफ्टर मार्केट डलवाया था ये, मतलब ये कंपनी ये साइलेंसर नहीं देती है, ये बाहर से चेंज कराना पड़ता है। तो मैं आपको बताऊंगा भाई BS6 का जो साइलेंसर है कितने रुपये में पड़ा है आज की डेट में, और साउंड कैसी है इसकी, और भाई बिल्ड क्वालिटी कैसी है। तो भाई जो भाई चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें भाई, कमेंट करके बताना आपको हमारी वीडियो कैसी लगी। साइलेंसर की बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो भाई अभी तो न्यू ही है, अभी तो कुछ इतना ज़्यादा पता नहीं चला, लेकिन आने वाले टाइम में कुछ प्रॉब्लम होगी तो मैं आपको बता दूंगा। फिलहाल तो भाई न्यू है, न्यू में तो कुछ दिक्कत होगी नहीं। अगर जब बाद में कुछ ऐसी प्रॉब्लम हुई तो मैं आपको ज़रूर बताऊँगा। फिलहाल तो भाई दिखने में तो बिल्ड क्वालिटी सही है, अभी तक 2 महीने हो गए हैं, अभी तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। अभी आप इसकी कंडीशन देख लो भाई, ये तो बिल्कुल न्यू ही है, और फिटिंग देख लो भाई, प्रॉपर तरीके से फिट है साइलेंसर। कहीं से भी ये नहीं है कि जुगाड़ करके फिट करा रखा है एकदम भाई, जैसे कंपनी से फिट होता है ना कंपनी वाला साइलेंसर, सेम ऐसे ही फिट है ये। इसमें कोई भी बाहर से नहीं है कि भाई जुगाड़ करके फिट कर रखा है। ये आप देख लो, कंपनी का साइलेंसर यहाँ पे फिट होता है, पर लेकिन ये आप देख रहे हो ये यहाँ पे फिट है, यहाँ पे नहीं है। आप देख लो एक बार, मैं दिखा दूँ आपको। यहाँ से ये हट रहा है, गैप दिख रहा होगा आपको, और यहाँ पे लगता है, यहाँ पे फिट होता है, और भाई आगे से है ही जैसे कंपनी का साइलेंसर फिट होता है सेम ऐसे ही। अब मैं आपको बताऊंगा भाई ये साइलेंसर कितने रुपए का पड़ा है हमें, और इसकी साउंड कैसी है। भाई मैं एक बार आपको बता दूं, मेरे चैनल पे जो स्प्लेंडर BS4 है उसमें भी हमने साइलेंसर लगवा रखा है। तो भाई वो मुझे साइलेंसर पड़ा था 950 रुपये का। के कमेंट आ रहे थे उस पर एक भाई का कि 600 रुपये में बहुत मिलता है, लोकल है या ओरिजिनल है। तो भाई मैं आपको बता दूं उसका मैंने रिव्यू कर रखा है, आप जाके देख सकते हो। तो भाई वो भी ओरिजिनल था और ये भी ओरिजिनल है। तो भाई उसका जो मैं आपको बताऊं, वो जो BS4 वेरिएंट था उसका प्राइस हमें 950 पड़ा था, और जो ये है इसका प्राइस हमें पड़ा है 1200 रुपये BS6 का। ये 1200 रुपये का साइलेंसर पड़ा है भाई। और एक बार मैं आपको साउंड और सुना देता हूँ, उसकी साउंड कैसी कर रही है बाइक। अब साउंड सुनते हैं भाई, एक बार स्टार्ट करते हैं बाइक को। तो भाई साउंड सुन लिया आपने, ऐसी कुछ साउंड दे रहा है अभी साइलेंसर। तो भाई कमेंट करके बताना साउंड कैसी लगी आपको। मुझे तो भाई काफ़ी अच्छी है। जो स्टॉक साइलेंसर आता है वो तो बिल्कुल साइलेंट ही रहता है, पर लेकिन इसकी साउंड आपको मतलब काफ़ी मोटी भारी साउंड देखने को मिलती है। यही थी भाई आज की छोटी सी वीडियो। तो भाई वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।